बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसला नुआ अपडेट। 4 जिले में प्रबल वर्षा पवन सतर्क कला पानीपाग विभाग। माड़ी आसुची पुणी एक लघुचाप नेब बात्या रूप। बात्या बंदरगुड़िक जारी है 3 नंबर विपद संकेत। प्रबल वर्षा पवन नहीं रेड वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशंस पेज। तेबे याको नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करे सहित जदि पारुचंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियो को शेयर कर दियंतु। जदि फ्रेंड्स आपन माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे उत्तर पूर्व और पूर्व केंद्र बंगोपसागर सृष्टि होता लघुचापटी आज सकाळे अवपात परिणत होता बेले आगामी 6 घंटा मध्य गभीर अवपातर रूप नेब। आज राति सुधा यह बालेश्वर एवं सागर द्वीप मध्य गभीर अवपात भाव ऊपर को अतिक्रम कर संभावना रही है। एवं बालेश्वर पूर्व दक्षिण पूर्व दिगरे 200 किलोमीटर दूर रही। तेबे घंटा प्रति 20 किलोमीटर बेगरे यह उपकूल अभिमुखे अग्रसर होउछे। यार प्रभाव में राज्य में आरंभ होइछि प्रबल वर्षा। आज और काली 2 दिन धरी प्रबल वर्षा हेबो बोली कहिछि पानीपाग विभाग। तेबे प्रबल अति प्रबल वर्षा पई 4 जिला को रेड वार्निंग जारी कर जाइछे। एही 4 जिला हला मयूरभंज, केन्दुझर, बालेश्वर एवं भद्रक। सेहीपरि 12 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर जाइछी। एही जिला मानकरे 55 रु 70 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबा नै आशंका कर जाउछे। केवल सेतिक नुहे 70 किलोमीटर रु अधिक पवन झटका मारी पारे। एथिपाई पानीपाग विभाग सतर्क करिछि। वर्षा पवन को नहीं स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर पक्षरु समस्त जिलापाल को सतर्क होइबा सह आवश्यक पदक्षेप नेबा को निर्देश दैछन्ति। मत्स्यजीवी को मध्य समुद्र भितर को जीवा लागि बारण कर जाइछे। प्रबल अति प्रबल वर्षा पई 4 जिला को रेड वार्निंग जारी कर जाइथा बेले 12 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर जाइछे। एसबु जिला हला केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, पुरी, ढेंकानाल, अनुगुल, देवगढ़, सुंदरगढ़, संबलपुर, सोनपुर, बौद्ध, बलांगीर, जाजपुर आदि जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर जाइछे। सेपरि झारसुगुड़ा, बरगढ़, कलाहांडी, कंधमाल, गंजाम, नयगढ़, खोर्धा, पुरी को येलो वार्निंग जारी कर जाइछे। सेपरि 20 तारिख रु 22 तारिख जाए प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं वार्निंग जारी कर जाइछे। झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, केन्दुझर, देवगढ़, संबलपुर, बरगढ़, सोनपुर और बलांगीर पाई ऑरेंज वार्निंग जारी कर जाइछे। सेपरि मयूरभंज, अनुगुल, बौद्ध, कलाहांडी, नुआपड़ा, नवरंगपुर और ढेंकानाल पाई येलो वार्निंग जारी कर जाइछे। यार प्रभाव में पवन बेग 55 रु 60 किलोमीटर होई पारे, किछि समय 70 रु 80 होई पारे। किछि अंचल रे यहा 75 किलोमीटर रु अधिक मध्य रही पारे। सेपटे लघुचाप नेब बात्या रूप एने आकलन करिछि अमेरिका स्काईमेट। सेपटे आज नुआ दिल्ली रे आयोजित साम्बादिक सम्मेलन रे आईएमडी डीजी मृत्युंजय महापात्र कहिसंति जे गभीर अवपात प्रभाव रे उत्तर बंगोपसागर निकटस्थ बांग्लादेश एवं पश्चिमबंग उपकूल रे पवन बेग घंटा प्रति 55 रु 65 रही। तेबे बेले बेले यह 75 रु 80 डेउछे। यह क्रमशः पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबो। यह आज राति सुधा पश्चिमबंग उपकूल और बांग्लादेश उपकूल को बांग्लादेश और सागर द्वीप मध्य अतिक्रम करिबो। तेबे आज पवन बेग सेमिति किछि फरक पड़िबो नहीं। तेबे आसंता काली ठारू पवन बेग बढ़िबो। तेबे पवन बेग घंटा प्रति 70 रु 80 होई पारे। यह प्रभाव रे आसंता काली मध्याह्न पर्यंत समुद्र अशांत रहिबो। तेणु आसंता काली द्विपहर पर्यंत मत्स्यजीवी को समुद्र को जीवाई बारण कर जाइछे। सबु बंदर पाई 3 नंबर विपद संकेत जारी कर जाइछे। बालेश्वर, भद्रक, मयूरभंज किछि अंचल रे पवन बेग आज बढ़िबो। तेबे तापरे बेग कमी पारे। पश्चिमबंगर 24 प्रांगण जिले में पवन बेग सर्वाधिक रहिबो। सतर्क रहंतु एवं सावधान रहंतु, सुरक्षित रहंतु। आगामी अपडेट पाई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु।